रिमोट एरिया में घर होने का सबसे बड़ा बेनिफिट क्या हो सकता है? दिखाता हूँ आपको। देख रहे हैं? जो सुकून, जो शांति यहाँ पर है, वो आपको नहीं मिलेगी अर्बन सेंटर्स में, अर्बन एरिया में, या किसी भी ऐसी जगह पे जहाँ पर आप फुल फैसिलिटीज़ के साथ रह रहे हैं। क्योंकि ऑफ कोर्स वहाँ पर आपके कानों में ये जो शांति सुनाई दे रही होगी वो नहीं सुनाई देगी। और ऑफ कोर्स ये जो सनसेट देख रहे हैं, ये भी आपको कहाँ देखने को मिलेगा? अमेजिंग। वाह।